अरे हम जहाँ खड़े हो जाते हैं वहीं से कस्टमर की लाइन चालू हो जाती है। हाँ, वो कैसे? कृषि विकास ऐप, नाम तो सुना ही होगा। तुरंत बेचने वाले को कृषि विकास ऐप कहते हैं। अब मेरा क्या होगा रे ललुआ? अरे मैं हूँ ना, कृषि विकास ऐप पर जाओ और तुरंत बिक जाओ। कृषि विकास नाम सुन के सिर्फ एक ऐप समझे है क्या? सिर्फ एक ऐप नहीं, डिजिटल बाजार है ये।